वर तबरक मेरा नाम है कार्यबू बकर हयात और मैं आपको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ कुरान करीम अगर भूल चुका है तो उसको याद करने के हवाले से मैं वक्तन फवकाता बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल वीडियोस अपने चैनल पर देता रहता हूँ मुझे बहुत ज़्यादा कबी उम्मीद है कि अगर इससे पहले आप मेरी कई वीडियोस देख चुके हैं और आपको पहले कुरान करीम याद नहीं था और आपने मेरे असूलों के ऊपर अमल किया तो तकरीबन हंड्रेड परसेंट में से आपने फिफ्टी परसेंट ज़रूर फ़ायदा उठाया होगा तो आज मैं इसी तरह की एक वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ कि अगर क़ुरान करीम पढ़ने को दिल नहीं करता या जो आप पढ़ते हैं वो आपको भूल जाता है और आप चाहते हैं कि मैं कोई भी चीज़ एक दफ़ा याद करूं तो मुझे वो जल्दी याद हो जाए तो मैं आपको आज की वीडियो के अंदर ये मशवरा दूंगा और इस मशवरे के ऊपर आप अमल करेंगे इनशाला आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा कुरान करीम पढ़ने को दिल नहीं करता तब भी और क़ुरान करीम अगर आप पढ़ते हैं जेन में नहीं बैठता तब भी पढ़ते हैं याद होने के बाद भूल जाता है तब भी आगे से पढ़ते हैं पीछे से भूल जाता है तब भी तो मैं आपको मशवरा दूंगा सबसे पहली बात ये सफाई का ख्याल रखें इसलिए कि आप इस बात को अच्छी तरह समझते हैं कि हम इंसान हैं और हम किसी भी गंदी जगह के ऊपर दो मिनट भी ठहरना गवारा नहीं करते हम किसी भी गंदी जगह के ऊपर जाएं, तो हम अपने आप को कितना अच्छी तरह समेट के अपना नाक और मुंह और उस जगह से गुजर भी जाएं, तो बाद में भी पानी मुंह से बहा बहा के हम जगह का भी सत्यानाश कर देते हैं क्यों गंदी जगह पर ठहरना कोई भी अच्छा नहीं समझता अगर आप किसी भी हवाले से बीमार हैं तो सबसे पहले अपनी जितना आपसे मुमकिन है अपनी सेहत का ख्याल कीजिए इसलिए कि किरण करीम लम सू अरुन बग़ैर वज़ू के उसको छूना जायज़ नहीं है तो अगर हमारा सीना गंदा हो चुका है हमारा मैदा बहुत ज़्यादा ख़राब है तो इसका भी असर याद रख याद रखिए कुरान करीम की हिफाजत के लिए बहुत ज़रूरी है अगर हम जहरी सफ़ाई सुथराई का ख्याल नहीं रखते हमारी जो कपड़े हैं वो इस किस्म के नहीं हैं साफ़ सुथरे होने चाहिए अगरचे पुराने हों लेकिन अगर कपड़े मेले कुचाले पहनी रखते हैं टोपी की हमारी हालत कोई नहीं होती और मिसवाक करने की हमारी आदत नहीं है याद रखिए ऐसे शख्स को भी कुरान करीम बहुत कम याद होता है अगर याद हो भी जाए तो ऐसे शख़्स को कुरान करीम याद होने के बाद मेहमान रह जाता है बहुत जल्दी उसके सीने से निकल जाता है तो हम जहरी सफ़ाई सुथराई का भी ख्याल रखें ताकि देखने वाला हमारे चेहरे से हमारे लिबास से हमारी गुफ्तगु से वो समझ सके कि शख्स वाकई ही हाफिज़ कुरान है इनशाला आपको कुरान करीम की हफ़ाजत और याद करने के हवाले से ये चीज़ें बहुत ज़्यादा साबित होंगी और आप वक्ता फ़वकाता कोशिश किए करें आपका गला ख़राब रहता है आपका सीना ख़राब रहता है आपका मैदा ख़राब रहता है तो उसकी तरफ थोड़ी सी तवज्जो दें इनशाला जब तक आपतमंद नहीं होंगे आप करीम जैसी इतनी भारी और हैवी किताब अपने सीने में महफूज रखना शायद ये मेरी बात आपको बहुत अजीब लग रही हो लेकिन तजर्बा करने में क्या हर्ज है आप तजर्बा करके देखें मेरा तजर्बा है इन चीज़ों के ऊपर कि जो शख्स बातनी तौर पर आ, बातनी तौर पर बहुत ज़्यादा वो गंदा हो या जहरी तौर पर बहुत ज़्यादा गंदा हो ऐसे शख्स को कलामुल्लाह बहुत कम याद रहता है और मेरी ज़िंदगी के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जिनको कुरान करीम बहुत अच्छी तरह याद था लेकिन वो दांतों की सफाई नहीं रखते थे कपड़ों की सफाई नहीं रखते थे वो बात करते थे तो, तो यकीन जाने मैं कुछ आपको बता नहीं सकता बातनी सफाई नहीं थी जहरी सफाई नहीं थी कुरान करीम उनको भूल चुका है तो आप अब क्या कहेंगे कि खरे साहब बातें तो किसी का भी साफ़ नहीं है भाई जितना मुमकिन है उसको साफ़ रखने की कोशिश करें ये तमाम चीज़ों के ऊपर अमल करने के बाद आप जिस काम के लिए मैंने वीडियो बनाई है वो बात यह है कि आप सुबह एक्सरसाइज़ की आदत बनाएं फजर की नमाज़ जमात के साथ पढ़ें अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो शख्स फजर की नमाज़ नहीं पढ़ता वो खबीस है वो गंदा है देखें हदीस मुकदसा के मुताबिक हम कितने गंदे और ख़बीस बहुत गंदी चीज़ को खबीस कहते हैं हम कितने गंदे हो चुके हैं तो हम फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ें फजर की नमाज़ के बाद एक घंटा लाजमी एक्सरसाइज किया करें मैं खुद करता हूँ अलहमदिल्ला मुझे बहुत फ़ायदा फ़ायदा उससे हुआ है और बहुत ज़्यादा नामुमकिन चीज़ें भी मैं मुमकिन कर गुजरा हूँ फजर की नमाज के बाद एक घंटा जो शख़्स रोज़ाना डेली एक्सरसाइज़ नहीं करता सर्दियों के मौसम में असर के बाद और गर्मियों के मौसम में फ़जर के बाद एक घंटा एक्सरसाइज़ नहीं करता वो शख्स मौत को खुद दावत दे रहा है ऐसे शख्स का मैदा सीना क्या वो खुद ही बिल्कुल सतीनास हुआ है जिसम का तो एक्सरसाइज लाजमी करें इन एक्सरसाइज जैसे ही शुरू करेंगे आप देखेंगे कि आपका सीना आपका गला आपका दिमाग खुलना शुरू हो जाएगा जो भी चीज़ आप एक दफ़ा याद नहीं करेंगे बल्कि एक दफ़ा देखते जाएंगे आपको चीज़ याद होना शुरू हो जाएगी मेरी बात पे आप एक महीना अमल करके देखें अब रातें बड़ी होना शुरू हो गई हैं तो जैसे ही फजर की नमाज़ पढ़ लें तो एक घंटा देखें सुबह के सुबह का जो वक्त होता है नमाज के बाद का ये जन्नत का वक्त होता है चरिंदे परिंदे हर चीज़ बेदार हो रही होती है और हम हम इंसान हैं कि पहले तो फजर की नमाज़ ही हम किस्मत से पढ़ते हैं फजर की नमाज़ अगर पढ़ भी लें तो फ़जर की नमाज़ पढ़ के हम दोबारा बिल्कुल गशी की हालत में होते हैं सौ बंदा दिन को किसी टाइम भी सकता है लेकिन फ़जर का वक्त रोज़ाना नहीं मिलता कारी अब्दुलबासी दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा माना हुआ नाम है कारी अब्दुलबासीद का गला उनकी आवाज़ आज हमारे सामने एक बहुत बड़ा नमूना है कारी अब्दुलबासी का आज दुनिया से गए हुए उनको पैंतीस साल गुजर चुके हैं लेकिन उनकी आवाज़ आज भी हमारे लिए एक बहुत बड़ा लमे फिक्रिया है कि बहुत बड़ा हमारे लिए सबक है फ़जर की नवाज़ के टाइम उठ के कारी अब्दुलबासिद दौड़ा करते थे कारी अब्दुलबासीद की आवाज़ के अंदर असर इत, इतना ज़्यादा क्यों हुआ वो इन अलग एक वीडियो बनाऊँगा तो सदर ओबामा से किस किसी ने पूछा कि ओबामा आप सत्तर अस्सी साल आपकी उम्र हो गई है और आप अभी तक जवान नज़र आते हैं तो पाकिस्तानी नौजवान ये तीस से चालीस साल की उम्र में बूढ़े क्यों हो जाते हैं तो सदर ओबामा ने बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया उन्होंने कहा कि आ, मैं इस बात का जवाब नहीं देता इस बात का जवाब सुबह के टाइम पाकिस्तान के पार्क देंगे अब देखें कई मेरी बहनें मुझसे शिकायत कर चुकी हैं कि कारी साहब हमारे घर में इतनी ज़्यादा सख्ती और पाबंदी है कि हम फजर के बाद बैर नहीं ले जा जा सकती परदे का इतना अहतमाम है खुदा के लिए हमारे घरों में पर्दे का एहतमाम बहुत ज़्यादा लेकिन रसूल सल्ला व् के घर से ज़्यादा नहीं हैं अल्लाह के नबी सल्ला व्ल् हज़रत ऐशा ये आप इस बात का मताला करें कि तयम फ़र्ज़ कब हुआ था तो इसलिए खुदा खुदा के लिए मेरी माएँ हों मेरी बहन हों या वो मेरे भाई या वो मेरे बुज़ुर्ग बहुत ज़्यादा मेरे लिए आप सबकाबिल एहतराम हैं अगर आपको कुरान करीम याद नहीं हो रहा तो एक अपनी सेहत का ख़्याल कीजिए अपनी सफ़ाई का ख्याल कीजिए दूसरा फजर की नमाज़ के बाद एक्सरसाइज़ का अहतमाम कीजिए और एक्सरसाइज़ के अंदर भी पहले तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट आहिस्ता आहिस्ता चलना है फिर थोड़ा सा तेज़ चलना है फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा थोड़ी थोड़ी, थोड़ी आहिस्ता रफ्तार के साथ आपने दौड़ना शुरू करना है उसके बाद जितनी एक्सरसाइज़ मुमकिन हो एक्सरसाइज के साथ अपनी खुराक का भी ख्याल रखें ताकि आपका दिमाग काम कर सके एक महीना जहरी और बातनी सफाई का ख्याल रखने के बाद बातनी सफाई आप समझ गए होंगे गुनाहों से पाक होना अलग चीज़ है जितना गुनाहों से आजकल गुनाहों से कौन बचा हुआ है गुनाहों से जितना बच सकते हैं उतना गुनाहों से बचने की कोशिश करें बाकी जो अंदर की सफ़ाई है यानी मैदे की बीमारी सीने का ख़राब होना गले का ख़राब होना आवाज़ का इन चीज़ों को मैं बात नहीं करार दे रहा हूँ अगर इन ये चीजें आपकी बहुत ज़्यादा आपकी डिस्टर्ब है मसलन आप हाफिज़ बहुत बेहतरीन है लेकिन गला आपका इतना ज़्यादा ख़राब है कि आप सफ़ाई के साथ आप कुरान करीम की तिलावत नहीं कर सकते तो अरे शख्स का कुर करीम की तलावत करने को दिल नहीं करता अपनी सफाई का ख्याल रखें और फजर की नमाज़ के बाद एक्सरसाइज़ का एहतमाम करें एक महीने की मैं गारंटी देता हूँ एक महीने के बाद अगर आपका कलामुल्ला पढ़ने को दिल न करे एक महीने के बाद आपको याद की हुई चीज़ भूल जाए या एक महीने के बाद आगे से पढ़ें पीछे से भूल जाए एक महीने के बाद अगर ये शिकायात आपकी बाकी रह जाएँ मुझे बताएँ ज़रूर अगर आप चाहते हैं कि ये मेरी सारी बातें आप समझो कि लव करार दे रहे हैं तो एक महीना मेरी बातों पर अमल करके देखें इनशा इन शह इन बहुत कभी उम्मीद के साथ मैं कह रहा हूँ एक महीने बाद आपकी तबीयत भी बदल जाएगी एक महीने बाद आपकी सेहत भी बदल जाएगी एक महीने बाद आपका कलामुल्ला इस स्टेज पर नहीं होगा जिस स्टेज के ऊपर आ जाए अपने याद को अपनी दुआ में याद रखा करो वालेकुम व्ला वर्का अल्लाह हाफिज़